जैसे कि आप सभी जानते हो कि मेरे चैनल पे मैं हर बार आपको न्यू प्रोडक्ट का, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स का रिव्यू, डेमो, बेनिफिट, फीचर्स और फंक्शन से रिलेटेड वीडियो लेके आता हूँ और आपको उस प्रोडक्ट के कंप्लीट रिव्यू, बेनिफिट, फीचर और फंक्शन बताता हूँ। तो ये सभी कंपनी की, यानी कि ये मैक्सिमम जो है 4-5 कंपनी की जो है वॉशिंग मशीन है, सेमी ऑटोमेटिक, वोल्टास, बेको, एलजी, वीडियोकॉन, वर्लपूल, गोदरेज, ओनिडा, इनमें से कौन सी बेटर है और अगर बेटर है तो क्यों, ये मैं आज आपको इसमें शॉर्ट में बता रहा हूँ कि इसके रिलेटेड मैं कंप्लीट वीडियो यूट्यूब पे डाल चुका हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल